दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मेरे पास आज आई हुई है TVS रेडॉन BS6। मात्र ये बाइक 17,140 किलोमीटर चली हुई है और इसके अंदर जो है वाइट स्मोक की प्रॉब्लम है और इसका पिस्टन जो है साउंड कर रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों हमने इसको ओपन कर लिया है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर मैं आपको इसके पिस्टन की कंडीशन दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जो भी दोस्तों हम दिखाएंगे आपको स्टेप बाय स्टेप ही दिखाएंगे। तो यहाँ पर ये इसका पिस्टन है, आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी कंडीशन। तो पिस्टन के ऊपर यहाँ पर लिखा हुआ है 12J9, यानी कि इसका कुछ पार्ट नंबर है 12J9 और यहाँ पर ये एरो का निशान ऐसे दिया गया है, आप देख सकते हैं। और जो पिस्टन है, पिस्टन की कंडीशन आप देख सकते हैं साइड से, यहाँ पर ये सीज हुआ है। तो यहाँ पर देखिए आप इसमें स्क्रैचेस देख सकते हैं। और जो पिस्टन है, पिस्टन के अंदर जो बैजिंग है वो है सैम कंपनी की। तो TVS जो है सैम कंपनी का ज़्यादातर इस्तेमाल करती है। तो यहाँ पर जो पिस्टन है ये सैम कंपनी का है। तो ये पहली बार ओपन हुई है और ये कंपनी की हुई फिटिंग है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इसको ओपन कर लिया है। इसके सेंसर वगैरह यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर कपलर वगैरह, इंजेक्टर वगैरह सब यहीं पर लगे हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये इसके ब्लॉक किट है। इसके अंदर यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको AT सेंसर देखने को मिलेगा, ये इसमें एक्स्ट्रा दिया गया है और जिसके चलते यहाँ पर थोड़ा इसमें बदलाव है और ये अलग है। बाकी पैकिंग वगैरह इसकी सेम है, अंदर का जो बोर है वो भी सेम है, बाकी यहाँ पर लगभग आप देख सकते हैं सेम है, ठीक है। तो यहाँ पर ये इसका हेड है। हेड की कंडीशन आपको दिखा दूँ। यहाँ पर इसके अंदर जो वाल्व हैं वो है यूसा कंपनी के, देख सकते हैं यू की बैजिंग है यहाँ पर अंदर। और यहाँ पर केम वगैरह सब कुछ वही है, सेम है, कोई इसमें बदलाव नहीं किया गया। और जो यहाँ पर ये इसमें दिया गया है अलग से होल सेंसर इसके यहाँ पर साइलेंसर में लगा है, जो यहाँ पर इसके अंदर कैटालिटिक कन्वर्टर दिया गया है। तो इसको मैं साइड में करता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों हम आपको इसमें ये दिखाएंगे किस तरीके से हम इसके अंदर पिस्टन रिंग इंस्टॉल करते हैं। तो बाकी इसके अंदर पैकिंग वगैरह सेम है, इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया। अभी आप सोचें BS6 बाइक है, इसके अंदर क्या बदलाव किया गया है। तो इसके अंदर ज़्यादा कुछ बदलाव नहीं। यहाँ पर क्रैंक की प्ले एक बार चेक कर लेते हैं। इसके अंदर नाम मात्र प्ले है, क्योंकि बाइक अभी 17,000 किलोमीटर चली है। तो 19-20 तो यहाँ पर ये आपको प्ले देखने को मिलेगी, ठीक है, ये नॉर्मल रहती है। तो इसको हम यहाँ से कपड़े के द्वारा कवर कर देते हैं ताकि इसके अंदर धूल मिट्टी न जाए। और इसके बाद चलिए हम आपको इसके अंदर कौन सा पिस्टन डलेगा ये भी दिखाएंगे। तो यहाँ पर वैसे मैं पिस्टन की कंडीशन आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर जो है पिस्टन में कुछ बदलाव किया गया है। तो देखिए यहाँ पर स्क्रैचेस पड़े हुए हैं, बाइक का पिस्टन जो है सीज मारा हुआ है। तो यहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए पिस्टन में कुछ बदलाव है, ये तो आपने देख ही लिया, क्योंकि ये जो पिस्टन है ये बहुत जल्द साउंड कर रहे हैं बहुत सारी TVS की बाइक में। यहाँ पर इनको छोटा किया गया जो इसकी पोर्ट है, क्योंकि जो पिस्टन होता है हमारा वो यहीं से चलता है, ठीक है। और आपको मैं एक चीज़ और दिखाऊंगा, कंपनी किस तरीके से इसके अंदर रिंग इंस्टॉल करती है, ठीक है, वो मैं सब कुछ आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। और यहाँ पर जो बाइक हमारी अभी 17,000 किलोमीटर ही चली है, मैं चाहता हूँ इसके अंदर जब अगला काम हो वो 1 लाख चलने के बाद ही हो, ठीक है। जब ये 1 लाख चल जाएगी तो अपने ऊपर विश्वास होना चाहिए। तो दोस्तों मैं तो विश्वास से ही काम करता हूँ, अपने भरोसे से। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर कौन से वाला पिस्टन आएगा। यहाँ पर एक हमारे पास सेंट्रा का पिस्टन है 25 नंबर 0.10 आप देख सकते हैं, और दूसरा जो है जुपिटर का, ठीक है। तो देखते हैं इसके अंदर कौन से वाला होगा। मैं पहले इसको ही ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर पिस्टन को चेक कर लेते हैं भाई। तो देखिए पिस्टन यहाँ से कुछ बड़ा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और ऊपर से जो है ये छोटा है, ठीक है। तो इसका मतलब इसके अंदर ये वाला पिस्टन नहीं आएगा, सेंट्रा वाला, ठीक है। अब हम इसके अंदर डालेंगे भाई जुपिटर वाला, जो स्टार सिटी 110 वाला होता है, ठीक है। तो ये वाला देखता हूँ मैं। ये पिस्टन है। तो ये पिस्टन है इसके अंदर भाई गोट्स का, आप देख सकते हैं, ठीक है। ये पिस्टन हमने इसके अंदर डालना है। देखता हूँ भाई मैं, सेम है कुछ बदलाव है। तो यहाँ से थोड़ा बहुत इसमें बदलाव किया गया है, ठीक है। लंबाई है, छोटा है तभी तो जल्दी साउंड करता है, बड़ा है ये साउंड नहीं करेगा, ठीक है। 25 नंबर का। तो यहाँ पर
ऊपर से ये सेम है भाई, देख सकते हैं। ठीक है, ये पिस्टन हमने इसके अंदर बोर कराना है। तो यहाँ भी हम चेक कर लेते हैं एक बार भाई। तो यहाँ पर ये बिल्कुल फिट आएगा। ठीक है, तो चलिए पहले मैं आप खराद वाले के पास इसके पिस्टन को बोर कराना दे देता हूँ। दोस्तों इसके अंदर आप क्रॉस बोर ही कराएं तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। ठीक है, यहाँ पर तो यहाँ पर इसके अंदर ये बिल्कुल परफेक्ट इसके अंदर पिस्टन आएगा। ये तो मैं आपको फिटिंग करने के बाद ही बताऊंगा इसका कैसा रिजल्ट रहेगा। ठीक है, वैसे मुझे पता है कि इसका रिजल्ट बेस्ट ही रहेगा। तो ये पिस्टन यहाँ से काफ़ी चौड़ा है, आप देख सकते हैं इसके मुकाबले। तो ये जल्दी से साउंड नहीं करेगा और इसका रिजल्ट भी ज़्यादा मिलेगा। तो चलिए हम पहले इसको बोर कराते हैं और उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। वीडियो में बने रहना, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और नॉलेजफुल वाला भी। सो प्लीज़ जिन भाइयों ने अभी तक लाइक नहीं किया है, सो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना। साथ में दोस्तों इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लेना। तो चलिए अब हम पहले बोर करा लेते हैं, इसके बाद हम आगे का प्रोसेस आपको दिखाते हैं। ये हमारा पिस्टन है, इसके अंदर हमने जो है क्रॉस बोर करवा लिया है। आप देख सकते हैं क्रॉस बोर बहुत बेस्ट होता है। और यहाँ पर देखिए ये कितना टाइट है। ठीक है, यहाँ पर ये बिल्कुल टाइट इसके अंदर जाना चाहिए। तो यहाँ पर ये हो गया। यहाँ पर ये 25 नंबर आप रिंग देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए GTB। ठीक है, तो सबसे पहले आपने क्या चेक करना है, यहाँ पर ये इसका अंदर का गैप चेक करना है। ठीक है, यहाँ पर देखिए जैसे ही मैं इसको इसमें डालता हूँ, आपको इसके अंदर सेविंग ब्लेड से भी कम गैप देखने को मिलेगा। देखिए, ठीक है, जितना कम इसके अंदर गैप होगा उतनी ज़्यादा रिंगों की लाइफ होगी। ये दोनों सेम हो गए और उसके अंदर आपको एक सेविंग ब्लेड से भी बहुत कम गैप देखने को मिलना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए, ये देखिए आपको इसके अंदर जो है एक सेविंग ब्लेड के कट से भी बहुत कम आपको इसके अंदर गैप देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ पर अगर आपको कट दिखाई दे रहा है तो अच्छी बात है, नहीं है तो मैं आपको दिखा दूँ। यहाँ पर देखिए, ठीक है, यहाँ पर ठीक है। तो इससे जो है इसका रिजल्ट बहुत बेस्ट होगा। रिंग जो है बहुत अच्छे यहाँ पर कंप्रेशन बनाएंगे और पिस्टन की साउंड लंबे समय तक नहीं आएगी। तो चलिए अब मैं इसके अंदर किस तरीके से इंस्टॉल करूँगा रिंग, ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले ऑयल रिंग डालते हैं विद एक्सपेंडर रिंग के साथ। तो यहाँ पर मैंने को साइड में रख देता हूँ। ये हमारी एक्सपेंडर है, यहाँ पर ये हमारा इनटेक भाग है। ठीक है, यहाँ पर तो यहाँ पर देखिए हमने इसको जो है यहाँ पर ये एम शेप में डालना है। कंपनी इसको ऐसे ही डालती है भाई। ठीक है, वैसे कोई ज़रूरी भी नहीं है। कुछ इसको एम शेप में डालते हैं ऐसे एम, कुछ इसको W। सबका अलग अलग तरीका होता है काम करने का। ये मैटर नहीं करता है कि ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। मैटर है ऑयल रिंग का गैप कितना होना चाहिए, कहाँ पर इनका कट होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पर ये हमने इसको जो है बिल्कुल सेंटर में रख दिया। ठीक है, यहाँ पर अब ये रिंग हमारे किस तरीके से हमने इनको चेक करना है। ये रिंग यहाँ पर देखिए ऐसे हम दबा के देखेंगे, ये एक साइड में मूव कर रहा है, तो हमने इसको जो है ऐसे करना है। ठीक है, ताकि कंप्रेशन बहुत ज़्यादा बने। तो ये हमारा हो गया। तो जैसे मैंने आपको दिखाया यहाँ पर ये इसका बीच का भाग है। ठीक है, यहाँ पर तो यहाँ पर ये हमारा बिल्कुल सेंटर में इसका एक्सपेंडर आ गया और यहाँ पर ये जो है हमने इस कट को यहाँ पर रख दिया है। ठीक है, अब दूसरे वाला जो इसका ऑयल रिंग है यहाँ पर इसको भी हमने ऐसे ही चेक करना है। ये के साइड में मूव कर रहा है ये ऐसे, तो इसको भी हमने ऐसे ही डालना है। ठीक है, ऊपर की तरफ इसका कट करना है। तो ये वाला कट भी हम यहीं पर करेंगे जहाँ पर ये ब्लैक पार्ट है। देखिए ये हमारे जो है रिंग इस तरीके से यहाँ पर आ गए। ठीक है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये जो हमारे कट है यहाँ पर शायद आपको साफ दिखाई दे, यहाँ पर आ गए। ठीक है, एक यहाँ पर, दूसरा यहाँ पर ये। अब इसके बाद जो हमारे कंप्रेशन रिंग है टॉप 1 और टॉप 2, ये हमारा टॉप 2 भाग है। यहाँ पर देख सकते हैं इसके ऊपर GTB 25 टॉप 2 लिखा हुआ है। ये हमने पहले डालना है, ये ब्लैक है। तो यहाँ पर ये जहाँ पर हमने कट लगाया था यहीं पर इसको डालना है। दोस्तों मेरे यहाँ पर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, हो सकता है आपको साउंड क्लियर ना आए, तो कोशिश करूँगा आपको अच्छे से समझाने की इसमें। तो ये हमारा यहाँ पर आ गया। अब ये टॉप 1। तो गाइस इस तरीके से हम जो है इसके अंदर ये रिंग इंस्टॉल कर देते हैं। कोई भी पिस्टन होगा किसी भी कंपनी का, किसी भी बाइक का, उसके अंदर दोस्तों मैं इसी तरीके से रिंग इंस्टॉल करता हूं और इनका रिजल्ट मुझे
50,000 से 1 लाख तक का मुझे मिलता है। तो यहाँ पर हमने इसके अंदर ये इस तरीके से रिंग इंस्टॉल कर लिए। तो अब इसके बाद तो हमने इसके अंदर ऑयल लगा लिया। अब यहाँ पर पिस्टन के ऊपर हम ऑयल डाल लेते हैं। तो यहाँ पर हमने इसमें ऑयल डाल दिया है और यहाँ पर अब रिंग को थोड़ा आप एडजस्ट कर लें, ठीक है। यहाँ पर इनकी सेटिंग कर लें थोड़ा बहुत, अगर दाएं बाएं घूम जाते हैं। ये हो गए और ये वाले यहाँ, ठीक है। तो यहाँ पर ये अब हमने बिल्कुल सेट कर लिए हैं और यहाँ पर ये इसके अंदर हमने इसमें डाल देने हैं। अब डालने कैसे हैं, यहाँ पर ये इसमें आ जाएंगे ऐसे, ठीक है। देखिए कितनी आसानी से ये इसके अंदर आ गए। देखिए कुछ ही सेकंड के अंदर इसके अंदर ये पिस्टन चला गया। आप इसको 2-4 बार ऐसे अप डाउन कर लें, ठीक है। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी टीवीएस रेडॉन के बारे में। अगर आपको कभी खोलनी पड़ जाए इसके पिस्टन रिंग के चलते, या मान लो इसका हेड ओपन करना पड़ जाए, सबसे पहले आपने यहाँ पर फ्यूल टैंक को उतार लेना है। इसके जो कपलर वगैरह होते हैं उनको ओपन करके यहाँ पर इसके इंजेक्टर वगैरह को हटा लेना, और जो इसके कपलर हैं यहाँ पर देखिए, ताकि यहाँ पर हाथ अच्छे से आपका पड़ जाए, खोलने में कोई दिक्कत वगैरह ना हो। तो आप इस तरीके से जो है इसकी ओपनिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर टोटल ओपन कर दिया है। तो यहाँ पर जो मैंने आपको दिखाया, ये इसके अंदर टीवीएस रेडॉन की जो असेंबली किट होती है पिस्टन रिंग की और वाल्व वगैरह की, ये सब कुछ हम इसके अंदर यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं इस वीडियो में, ताकि आपको कल कोई दिक्कत ना हो जब आपको ये खोलना पड़ जाए। तो घबराइएगा नहीं दोस्तों, हम आपको अपने YouTube चैनल पर जो है BS6 से लेकर कुछ ना कुछ जानकारियाँ देते रहेंगे इसी तरह से। और जिन भाइयों दोस्तों अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना। और जिन भाइयों ने अभी तक हमारे Instagram और Facebook पेज को फॉलो नहीं किया है तो वो भी कर लेना, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों, ये छोटी सी जानकारी थी जो आज मैंने आपको इस वीडियो में दी। तो वीडियो देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। आप सबका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।